नमस्कार दोस्तों ये एक अल्टो कार का ECM है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये है मेन प्रोसेसर, ठीक है जी। और ये जो चीज़ है ये है प्रोग्रामिंग चिप। इस प्रोग्रामिंग चिप से आप इस चिप को यहाँ से उतार कर इसी के साथ के दूसरे ECM पर लगाएंगे तो गाड़ी में लगाने पर आपको कोई कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये लगाते ही दूसरे ECM में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। इस चीज़ का आप अवश्य ध्यान दें। और ये चीज़ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये है इंजेक्टरों को फायरिंग देने वाली चिपें। ये चिप हो गई और ये हो गई और आप समझ लीजिए ये 3 गाड़ी के अंदर 3 इंजेक्टर होते हैं। तीनों को ये ऑपरेटर करती हैं। और ये जो चिप है ये आप समझ लीजिए कि फ़ैन ऑन करना और सेंसरों को सप्लाई देना, ये चिप वो काम करती है। इग्निशन जो मान लो स्विच ऑन करते हैं उसको ऑन करना इस चिप का काम है। और ये जो चीज़ें हैं ये छोटी चिपें हैं। ये इंजेक्टरों को ये PCB से, ये मेन PCB है, इस PCB से सप्लाई लेकर कम ये कन्वर्ट करते हैं ज़्यादा में और उससे ये करता है कन्वर्ट ज़्यादा में ताकि प्रोसेसर अपने टाइम पर सही काम करे। धन्यवाद।